बारिश का मौसम अब लगभग ख़त्म ही हो गया है और स्पेशली गणपति के बाद का जो ये समय होता है जब बारिश कम हो जाती है और तेज़ धूप निकल के आती है, तब चारे का जो ग्रोथ होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। चारा बहुत जल्दी बढ़ना शुरू हो जाता है और स्पेशली गाय ऐसे सीज़न में चरने का बहुत अच्छी तरीके से आनंद लेती है। ज़मीन भी सूखी हो जाती है, कई महीनों बाद धूप निकल के आती है एंड द काव लिटरली लव्स गोइंग आउट एंड ग्रेजिंग। हमारे गौ सेवकों के लिए भी ये बहुत आनंद का समय होता है बिकॉज वो भी बहुत परेशान हो जाते हैं क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा होती है, चलने में दिक्कत होती है एंड लिटरली एवरीबडी गेट्स फेड अप। तो अभी हमारे गौ सेवक कचरू तात्या, इनसे हम बात करते हैं। तात्या, कसं वाटतंय आता पाऊस संपलाय तर? पाऊस संपल्या बरं वाटतं. बरं वाटतंय. आणि गायी कशा चरतायत आता? काय आता व्यवस्थित